हाय गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम कैसे शेयर सॉफ्टवेयर पीसी के लिए डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें या लैपटॉप के लिए। तो आपको आपको इसके लिए ऑफलाइन आप कर सकते हैं, इसे शेयर कर सकते हैं मोबाइल से कंप्यूटर में या कंप्यूटर से मोबाइल में, जो भी कुछ करना आपने तो ऑफलाइन कर सकते हैं। पर आप में आपके कंप्यूटर में वाईफाई कार्ड जरूर लगा हो, आपके पास नेट ना भी चलता हो तो चलो, डिस्क्रिप्शन में आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया होगा, आपको उसको पेस्ट करना है यहाँ पर। तो ये डाउनलोड है, इस पर क्लिक कर देना है। और ये देखने अब ये आ गया है, इसको हम ये सेव कर देंगे और ये डाउनलोड हो गया है। अब इसको ओपन करें ये देखें डाटा एक्सेप्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। और ये देखिए इंस्टॉल हो रहा है और ये इंस्टॉल हो गया है। इस तरह आप इसको इंस्टॉल आपको इंस्टॉल और तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेगा और हमारे चैनल को बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको अपनी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। ये देखें एक्सेप्ट, ये अब एक्सेप्ट कर दिया है। अभी ऐसे आप कर सकते हैं, तो स्किप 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 स्किप। और अब ये देखें ये बॉन हो गया है। मैंने अभी कोई भी कनेक्ट नहीं की थी, मैंने कोई मोबाइल डिवाइस से कनेक्ट नहीं की थी, तो इसलिए ये अभी तक नहीं चला। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय। ओके, ये देखिए अब स्टार्ट हो गया।